अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मेहदी हसन और मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हो मेले बलोच। और शुरू करते हैं आज की मज़ेदार वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे दोस्तों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें क्योंकि मेरी आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो आज जो है ना ये रहा हमारा बाइक और इसके जो शार्क हैं ना वो सेट हैं और मतलब वो लीक होते हैं और उनमें थोड़ा सा मसला है। तो जाकर फिर वो मिस्त्री के पास चलते हैं, जाकर वहाँ से सेट करवाते हैं और मैं आपको भी दिखाता हूँ कि ये कैसे सेट करते हैं। तो फाइनली जी ये गुजर रही है ट्रेन और हम वेट कर रहे हैं कि जब गुजर जाएगी ये तो इसके बाद हम दूसरी तरफ जाएंगे। फाइनली व्यूवर्स हम पहुंच चुके हैं मिस्त्री के पास और यहाँ से करवाते हैं बाइक को सेट। तो मिस्त्री अपने काम को शुरू कर दिया है उसने।